भैया ये देखो मैं कितनी बड़ी हड्डी लेके आई हूँ। वाह बहन तुम रुको मैं आ रहा हूँ। अरे भैया क्या बहन जो भी लाती है वही सब तुम्हें पसंद आ जाता है? चुप कर, बहन तो फिर भी कुछ लाती है, तू तो कुछ भी नहीं लाता। पहले हड्डियों को अच्छी तरह से काट लेता हूँ। भैया बहन तो बहुत मजेदार चीज लेकर आई है। हाँ तुम दोनों को तो सिर्फ खाने को पड़ी है। भैया मैंने चूल्हा जला दिया है, अभी तुम इधर आओ। अभी मसाला लगा के इस हड्डियों को अच्छी तरह से पका लेता हूँ। दोस्तों जिन लोगों को छोटा पप्पी पसंद है वो वीडियो को लाइक कर दो, और जिन लोगों को छोटा कैट पसंद है वो चैनल को सब्सक्राइब कर दो, और किसको कौन सा एनिमल पसंद है वो कमेंट में जाके बता दो। मैं जाके आग में थोड़ा सा लकड़ी दे के आता हूँ। खाना तैयार है, सब लोग इधर आओ। वाह खाना तो बहुत टेस्टी है। हाँ छोटे तुमने तो सही बोला।